हिसार के किसी राजा ने इस किले को जीतने के लिए ठाकुर अर्जुन सिंह की सेना पर हमला किया था। ऐसा क्या हुआ, वो कौन सा युद्ध हुआ कि आज ये महल बिल्कुल बंद हो चुका है। चीज़ें सब होती हैं भाई साहब, कभी भी घमंड मत करें। यहाँ पर है एक ऐसा ऐतिहासिक किला जो आज तक सोशल मीडिया की नज़रों से भी दूर था, उस सोशल मीडिया की नज़रों से दूर था, लेकिन हमसे ये बच नहीं पाया और हम आपको दिखाने आ गए आज वो किला जिसका अपना एक रहस्य है। ये है किले की शुरुआत। इस किले की शुरुआत से ही हमें कुछ ऐसा लगा जैसे यहाँ पर कुछ अदृश्य शक्तियों का वास है। यहाँ पे एक हमें हल्की हल्की चमगादड़ों की स्मेल आ रही है। वो देखिए सामने आपको कुछ नज़र आएगा। आपको नज़र आएगा एक आलीशान किले का बहुत बड़ा गेट जिसके ऊपर उकेरी गई हैं कुछ आकृतियाँ। इस किले की नक्काशी इस प्रकार से की गई है जैसे कोई बहुत राजशाठ और शाही ठाठ में कोई राजा यहाँ पर रहा होगा। ऐसा बताते हैं इतिहास में कि सन 1600 के आसपास ठाकुर अर्जुन सिंह ने इसका निर्माण किया था। ठाकुर अर्जुन सिंह वो राजा थे जिन्होंने हिसार के मुग़ल एम्पायर के साथ भी युद्ध किया था। राजा ने यहाँ पर अपना किला बनाया, इसके ऊपर जो है कभी गौर नहीं फरमाया गया और पुरातत्व विभाग ने कभी इसके प्रति गौर नहीं किया। इस वजह से इसकी ये जीर्ण शीर्ण अवस्था देखकर जो आजकल के युवा यहाँ आते हैं उनको वाकई में तरस आता है कि ठाकुर अर्जुन सिंह द्वारा बनाया गया ये किला आज इस अवस्था में क्यों है। आप देख सकते हैं इसके ये किवाड़, लोहारू के इस किले के जो एक किवाड़ हैं आज किस प्रकार से धराशाही पड़े हैं। इनको देख करके वाकई में आज ठाकुर अर्जुन सिंह की भी आत्मा कपकपा रही होगी। ठाकुर अर्जुन सिंह की आत्मा सोच रही होगी कि मेरे किले के ये किवाड़ आज इस अवस्था में क्यों पड़े हैं। उन्होंने अपनी रानी के साथ मिलकर के कितने हर्षोल्लास से इन किवाड़ों का निर्माण करवाया था युद्धों से बचने के लिए। आप देख सकते हैं, आपको दीवारों में लकड़ी के कुछ बड़े मोटे मोटे पिल्लर नजर आ रहे होंगे, वो इस किवाड़ को संभाला करते थे। आपको पता है जो ये चोंच हैं, ये नैरो चोंच किस काम आती थी? ताकि कोई दुश्मन सेना का कोई सैनिक सिपाही हमला ना कर सके और इन किवाड़ों को तोड़ ना सके। इनकी मोटाई देखिए और इन किवाड़ों की मजबूती देखिए, पता नहीं कौन सी लकड़ी से इनका निर्माण है, लेकिन साल लगभग 700 हो चुके हैं। 700 साल कम नहीं होते। 700 सालों में इनको भी दीमक लग गया, इस लकड़ी को भी दीमक लग गया। किस मजबूती के साथ ठाकुर अर्जुन सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। आप देखिए इस चूने को देखिए। मैं आज भी अगर हाथ लगाता हूं तो मुझे चुभती हैं ये दीवारें, मुझे चुभती है अपने हाथों पर इसकी नक्काशी, इसकी कीलें, लेकिन इसकी जीर्ण शीर्ण अवस्था को देखकर आज सचमुच दया आती है। चलिए आपको लेकर के चलते हैं थोड़ा और अंदर। ये जगह काफ़ी हॉन्टेड नज़र आ रही है, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कैसे बयां करूं इस किले की दुर्दशा को। ये किला अपने आप में एक अजूबा है। आप देख सकते हैं इसकी दीवारों को, ये देखिए, ये देखिए, ये कैसी दीवार है। मतलब जब से ये किला बना है इसकी दोबारा रिपेयर नहीं हुई है। मतलब ठाकुर अर्जुन सिंह ने जब इस किले को बनाया होगा तो कितनी दिलो जान से और कितनी शिद्दत से इसका निर्माण किया होगा, लेकिन आज ये पूरा का पूरा किला बाट देख रहा है, वेट कर रहा है कि ठाकुर अर्जुन के वारिस आएं, ठाकुर अर्जुन के बेटे पोते पड़पोते आएं और मुझे दोबारा से संभालें। सचमुच इस किले को देख करके आज बहुत तरस आ रहा है, बहुत दया आ रही है। यहाँ पर एक बोर्ड लगा है, उस बोर्ड पर भी जंग लग चुका है। विकास तथा आगे नहीं समझ में आ रहा है, जंग लगे भी लगभग 50 साल हो चुके हैं इस बोर्ड को। आप देखिए उस एंट्रेंस के बाद लकड़ी का जो टूटा गेट था हम एंटर कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर 8 स्टेप के 2 पिलर बनाए गए हैं, एक लेफ्ट में एक राइट में। यहाँ से किले की शुरुआत होती है। उसके बाद यहाँ पर झाड़ियाँ हैं, कुछ कांच की बोतलें टूटी हुई हैं, यानी कि यहाँ पर असामाजिक तत्व आकर के कुछ असामाजिक गतिविधियाँ यहाँ पर करते हैं। बहुत सुनसान है ये, बिल्कुल साइलेंट है ये, बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ है। लेकिन ये समझ नहीं आ रहा कि ये महल, ये जो राजा का महल था, आज इस दुर्दशा में आने का इसके पीछे मकसद क्या है। हम जैसे जैसे अंदर आ रहे हैं हमारी सांसें फूलती जा रही हैं। हमें ये महसूस हो रहा है कि आखिर में यहाँ पर ऐसा क्या है, ये आज इतना सुनसान क्यों पड़ा है। हम पहुँचे हुए हैं भिवानी के लोहारू
किले में, लोहारू दुर्ग भी इसको बोला जाता है। मेरी नज़र एक पेड़ पर पड़ रही है। इस पेड़ को देख करके लगता है शायद ये उतना ही पुराना पेड़ होगा, शायद इस पर पींग डाल करके राजा अर्जुन सिंह की रानी भी झूलती होगी। ये पेड़ मुझे बहुत पुराना प्रतीत हो रहा है। ये पेड़ हो सकता है गवाह हो ठाकुर अर्जुन सिंह की उस मर्दानगी का, जिस शिद्दत के साथ उन्होंने इस किले का निर्माण किया था। इस किले की आकृति, बनावट और कलाकृति को देखकर आपको याद आ जाएगा कुछ ऐसा जैसे पद्मावत मूवी में आपने देखा था, जैसे हिसार का गुजरी महल आपने देखा था, जैसे फिरोज शाह तुगलक का हौज खास का किला आपने देखा था। वैसी वैसी बनावट व आकृति इस किले की भी है, जिसका निर्माण ठाकुर अर्जुन सिंह ने सन 1600 ईस्वी में करवाया था। दोस्तों, मुझे यहाँ पर कुछ उर्दू में लिखा हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि हम इसको पढ़ नहीं सकते, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये कुछ उर्दू में लिखा हुआ है, और हो ना हो ये लगभग 400-500 साल पहले की ये लिखावट है। एक बार आपको अंदर लेकर के चलते हैं, अंदर आपको दिखाते हैं कुछ यहाँ पर कमरे बने हुए हैं। और उससे पहले हमारी नज़र इन पिलर्स पर गई। इन पिलर्स को देखते हुए ऐसा लग रहा है जैसे कि दिल्ली के कनॉट प्लेस के जो पिलर हैं वो कुछ कुछ इसी आकृति के साथ बनाए गए हैं। बहुत असीम शांति है यहाँ पर, बड़ा सुनसान, बड़ा शांत ये महल अब खंडर में तब्दील हो चुका है। सिवाय एक कुत्ते के बच्चे के यहाँ पर हमारे साथ कोई भी नहीं है। कोशिश करेंगे आपको अंदर लेकर के चलें। कुछ यहाँ पर आकृति बनी हुई हैं, आप देख सकते हैं नीले नीले रंग के फूल बने हुए हैं यहाँ पर, और ये गेट बने हुए हैं। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ इन गेट की बनावट। ये देखिए आप, क्या बात है। ये गेट तब से बने हुए हैं। ये महल आज भी अपनी कहानी बयां कर रहा है कि मैं कभी गुलजार हुआ करता था, मैं कभी यहाँ पर राजा रानी रहा करते थे। आप देख सकते हैं कितनी मजबूती से इसका निर्माण किया गया है। ये देखिए आप, एक बार छत को देख लीजिए, कितनी मजबूत छत बनाई गई है। और अगर मैं इसकी बात करूं सामने, तो ये वो है जहाँ पर फ्लेम जलाई जाती थी सर्दियों में सिकने के लिए। ये देखिए, ये मेन हॉल है। ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे यहाँ पर बैठ करके लंच किया जाता था या भोज किया जाता था राजा के द्वारा, और साथ में वहाँ पर एक और कमरा बना हुआ है। कितनी खिड़कियाँ हैं, कितने दरवाजे हैं इसके, और कुछ तो ज्यों के त्यों हैं और कुछ अब बंद हो चुके हैं। और यहाँ पर हमें चमगादड़ों की आवाज़ भी आ रही है। और ये देखिए कितने सारे यहाँ पर बॉक्स बनाए गए हैं। आप देखिए सामान रखने के लिए कितने सारे यहाँ पर जो है उन्होंने बनाए हुए। एक अंदर भी हमें तहखाना नज़र आ रहा है, लेकिन सुरक्षा के लिहाज से हम वहाँ नहीं जाएंगे क्योंकि यहाँ लाइट की व्यवस्था नहीं है। और उससे पहले मैं आपको ये पिलर दिखा दूँ। जो पिलर देखिए धीरे धीरे क्योंकि इनकी मेंटेनेंस नहीं की गई तो ये भुरभुरा रहे हैं। लेकिन देखने वाली चीज़ है कि इनमें कुछ देखिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल किया गया है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, इससे इनको मजबूती दी गई है। और ऐसे ऐसे कितने सारे पिलर यहाँ पर बनाए गए हैं, वो देखिए। एक बार आप गौर से निहार लीजिए इस महल की दीवारों को। इस महल की दीवारों की जो खिड़कियाँ हैं उनके ऊपर भी कुछ ऐसी डिजाइनिंग की गई है जो आजकल देखने को नहीं मिलती। ये देखिए आप, किस प्रकार से लोहे का इस्तेमाल किया गया है। और एकदम शांत, ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई रूठ गया है इस महल से, जैसे अब वापस इस महल में राजा नहीं आना चाहता। तो यहाँ पर हम दो के सिवा अभी कोई भी नहीं है। बहुत सुनसान और बहुत अजीब सा यहाँ पर माहौल बना हुआ है। ये देखिए यहाँ पर टूट फूट गया है। कुछ लकड़ियों की जो है कड़ी आपको नज़र आ रही होंगी और पैड़ियाँ चढ़ रही हैं, लेकिन हम उन पर नहीं चढ़ सकते क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर पहले से ही लकड़ियाँ नीचे गिरी हुई नज़र आ रही हैं, पत्थर लकड़ियाँ गिरी हुई हैं। और ये कुत्ता तब से हमारे साथ है। हम उस गेट से एंटर किए थे तब से हमारे साथ है ये। अब हम किले के आखिरी छोर पर पहुँच चुके हैं। आप देख सकते हैं किले की आखिरी दीवार नज़र आ रही है। हम पहुँच चुके हैं आखिरी छोर पर, जहाँ पर उसी प्रकार के कक्ष बने हुए हैं जैसे शुरू में बने हुए थे। और ये दो पिलर नज़र आ रहे हैं जिनमें से एक पिलर तो बिल्कुल ही ख़त्म होने को है।
यूं लग रहा है मानो कभी भी ये ख़त्म हो जाएगा और अंदर आपको वैसा ही हूबहू कक्ष नज़र आएगा। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आपको हर कमरे में इस प्रकार के नज़र आएंगे जिनके अंदर लकड़ियां जला करके अलाव सेका जाता था। और लाइट यहाँ पर बराबर आ रही है, अंधेरे वाली बात नहीं है। लेकिन ये देखिए, इन 3 हिस्सों में से एक कंपार्टमेंट गिर चुका है और 2 अभी भी पेंडिंग हैं। ये देखिए, लोग यहाँ पर देखने जरूर आते हैं लेकिन इसके ऊपर पुरातत्व की नज़र नहीं है। ये कहीं ना कहीं गंभीर विषय है और ये कहीं ना कहीं ये सोचने को मजबूर करता है कि इतने शानदार किले को अभी भी क्यों नहीं फिर से रेनोवेट किया गया, क्यों नहीं फिर से बनाया गया, ताकि जो आने वाली पीढ़ियां हैं वो देख पाएँ कि हमारे राजा, हमारे हिंदू राजा किस प्रकार से किले बनाया करते थे, दुर्ग बनाया करते थे और किस प्रकार से उनको मजबूती से संजो कर रखा करते थे। ये उसका जीता जागता एक उदाहरण है। और ये देखिए, कुछ यहाँ भी छोटे छोटे कक्ष बनाए गए हैं, एक दीवार का छोटा सा टुकड़ा यहाँ भी हमें नज़र आ रहा है। अब यहाँ से हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं कुछ एरिया वहाँ पर रह गया था। चलिए अब वहाँ पर आपको लेकर के चलते हैं। इस किले का हमने दाईं साइड का सारा हिस्सा दिखा दिया था, चलिए आपको लेकर के चलते हैं इस किले के बाईं हिस्से में। आइए मेरे साथ। मुझे ऐसा लग रहा है कि ठाकुर अर्जुन सिंह अपनी सेना को आदेश दे रहे हैं, आक्रमण। ऐसा सुना था कि हिसार के किसी राजा ने इस किले को जीतने के लिए ठाकुर अर्जुन सिंह की सेना पर हमला किया था और उस हमले में हिसार की सेना विजय रही थी और ये जो राजा था अर्जुन सिंह, इसकी पराजय हुई थी और तब से लेकर आज तक वो दोबारा से कभी भी इस किले को विजय प्राप्त नहीं कर सके। चलिए आपको लेकर के चलते हैं इसके एक और कक्ष के अंदर। ये मुझे ऐसा लग रहा है इस महल की बैठक रही होगी, क्योंकि इसके अंदर हवादार जो कक्ष छोड़े गए हैं, खिड़कियां छोड़ी गई हैं, 1 2 3 4 खिड़कियां यहाँ पर छोड़ी गई हैं, एक गेट यहाँ दिया गया। और सबसे अचरज वाली बात है, ये कुत्ता हमारे साथ तब से है, इसका क्या रहस्य है? बहुत कम उम्र का ये कुत्ता है और एक गेट यहाँ पर हरे रंग का हमें नज़र आता है जो बाहर की तरफ खुलता है। और गेट की अगर अवस्था देखें तो बहुत मजबूत गेट है, कुंडी भी बिल्कुल सही है। और इस कमरे के अंदर आभास ऐसा होता है कि आज भी यहाँ पर बैठक हो रही है। राजा अपने मंत्रियों के साथ बैठक कर रहा है कि अब हमें किस सेना के साथ कहाँ पर लड़ना है। अब देखिए, एक बार देखिए, निहारिए आप इसको। ये देखिए, एक और यहाँ पर बनाया गया है गोलाई में यहाँ पर, और देखिए किस प्रकार से जड़ें निकली हुई हैं। ओ माय गॉड, ये क्या है? ये पीपल की है या कौन से पौधे की जड़ें निकल कर आई हुई हैं। इससे अंदाज़ा होता है कि कितना पुराना ये महल रहा होगा। एक चौखट यहाँ पर नज़र आ रही है हमें, और ये ऐसा लग रहा है जैसे किचन है, ऐसा लग रहा है। ओह, यहाँ बहुत स्मेल आ रही है, बहुत गंदी चमगादड़ की। यार ये लुक देखो आप, दूर तक चौखट से चौखट, फिर तीसरी, फिर चौथी, पांचवी, छठी, किस प्रकार से इस महल को बनाया गया था। और जितना सुंदर ये दिन में नज़र आ रहा है, रात को कितना हॉन्टेड रहा होगा ये महल, रात को कितना डरावना रहता होगा। और लेकिन सबसे अचंभा करने वाली बात यह है कि जितना टाइम हमें इस महल में हो गया, एक छोटा सा कुत्ते का पिल्ला है जो लगातार हमारे साथ है। इसका क्या रहस्य है? वो देखिए, वो वापस जा रहा है। इसका मतलब हो सकता है वो ये कह रहा हो कि अब आ जाओ, बहुत हो गया है। वो देखिए, वो वापस निकल गया वो कुत्ता। और जितनी देर से हम यहाँ थे उसने हमें हर कमरे का रास्ता दिखाया और वो वापस निकल गया है। हो सकता है वो ये कह रहा हो कि बहुत हो गया, तुमने बहुत वीडियो बना ली, अब बहुत करो, बस अब चलो हमारे साथ। यार पता है क्या है, कुछ भी हो, चीज़ें सारी होती हैं, चीज़ें सब होती हैं भाई साहब। कभी भी घमंड मत करें कि हम जो है नए युग के आदमी हैं। ये जो इतना बड़ा आलीशान महल है, उस कुत्ते ने हमें पूरा दिखाया, और जब महल का वो सिरा ख़त्म हो गया तो वो कुत्ता वापस चला गया। हो सकता है वो ये इशारा कर रहा हो कि बस अब समय हो गया है, तुम आ जाओ। तो हम उसके अकॉर्डिंग अब वापस जा रहे हैं। इस महल की जो जो चीज़ें हम देख रहे हैं, जो जो पिल्लर हमें नज़र आ रहे हैं, हर पिल्लर अपनी कथा को बयान कर रहा है। हर पिल्लर मुँह जुबानी अपनी कहानी को बयान कर रहा है। हर स्तंभ ये कह रहा है कि मेरी भी एक कहानी थी, मुझसे भी लिपट कर रानी हंसती खेलती थी, जब बरसात होती थी चहचहाती थी वो रानी। आज उस पिल्लर की
वो दशा देख करके शायद उस स्तंभ को भी अपनी रानी की याद आ रही है। एक बार इस पेड़ को आप गौर से देखो, ऐसा तो नहीं लग रहा कि ये 50 साल या 100 साल पुराना है। कम से कम 500 साल पुराना ये पेड़ मुझे लगता है। एक बार आप इसको गौर से देखो, ये इसने क्या क्या इतिहास समेटा होगा, क्या क्या देखा होगा, रानी को देखा होगा, राजा को देखा होगा। यार अचानक हमारी एक पत्थर पर नज़र पड़ी। अगर एक बार आप इस पत्थर को देखिए, ये तिरछा लिटाया हुआ पत्थर है, इसका क्या महत्व। और ये कुत्ता हमारे साथ तब से है। यार हो ना हो, इस कुत्ते का कुछ ना कुछ तो महत्व है। ये देखिए, एक ये जो चौरस सा आयताकार एक तालाब सा हमें नज़र आ रहा है, जैसे हिसार के गुजरी महल के अंदर रानी के नहाने का वो तालाब था, कुछ कुछ वैसा ही ये तालाब हमें नज़र आ रहा है। और ये पत्थर, इसके ऊपर देखिए किस प्रकार से नक्काशी की गई है। ये अपने आप में देखने वाली चीज़ है। तो दोस्तों, मेरे ख्याल से अब हम एंड करते हैं। ये जो जगह है ये वाकई में काफ़ी हॉन्टेड भी है और अपने आप हमें खींच रही है। ऐसा लग रहा है जैसे ये हमें अट्रैक्ट कर रही है। हम मौजूद हैं लोहारू के दुर्ग में, यानी कि किले में। इस वक्त हम लोहारू के किले में मौजूद है और हमने आपको दिखाया पूरा का पूरा किला। अंदर के कक्ष दिखाए, रसोई घर दिखाया, स्नान घर दिखाया, तालाब दिखाया, कुंड दिखाया, जोहड़ दिखाया, सब कुछ दिखाया। अगर आपको हमारी ये मेहनत, हमारी ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है और इस किले के रहस्य के बारे में अगर आप कुछ जानते हैं, तो कृपया करके कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय रख सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए है। अब हम आपसे लेते हैं इजाज़त। फिर किसी नए महल में मिलेंगे, आपको फिर से दिखाएंगे वहाँ की खास बातें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। दोस्तों, मैं लेता हूँ आपसे इजाज़त। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।